द कल्कि टीवी। कहानी का नाम आरव, राघव और हिम्मत की आवाज। आरव और राघव बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों साथ पढ़ते, साथ खेलते और एक दूसरे का हौसला बढ़ाते थे। एक दिन स्कूल में टीचर ने कहा, कल कक्षा में कविता सुनाने की प्रतियोगिता होगी। ये सुनकर आरव चुप हो गया। उसे मंच पर बोलने से डर लगता था। राघव बोला, आरव, तुम तो बहुत अच्छी कविता लिखते हो, फिर डर क्यों रहे हो? आरव बोला, सब मेरे सामने हंसेंगे, मेरी आवाज कांप जाएगी। राघव ने कंधे पर हाथ रखकर कहा, सुन, हिम्मत का मतलब डर न होना नहीं, डर के बावजूद आगे बढ़ना होता है। मैं सामने बैठूंगा, तुम बस मुझे देखकर बोलना। अगले दिन आरव का नाम पुकारा गया। उसके पैर कांप रहे थे। उसने सामने देखा, राघव मुस्कुरा रहा था। आरव ने गहरी सांस ली और कविता शुरू की। धीरे धीरे उसकी आवाज मजबूत हो गई। पूरी कक्षा तालियां बजाने लगी। टीचर ने कहा, आरव, आज तुमने साबित कर दिया कि आत्मविश्वास अभ्यास से आता है। राघव ने कहा, देखा, मैंने कहा था ना, तुम कर सकते हो। आरव मुस्कुराया। अब उसकी आंखों में डर नहीं, भरोसा था। सीख, हिम्मत अंदर से आती है, आत्मविश्वास खुद पर विश्वास से बनता है, और अच्छा दोस्त वही जो आपको खुद पर भरोसा दिलाए।